गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चैनल एक्रो पेट। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं परचेज जो हमारे पास 3 कलर में अवेलेबल है, हैवी क्वालिटी में। ये देखिए, पूरी सॉलिड क्वालिटी में है। ये रेड, येलो कलर, ग्रीन कलर, ये वुडन लगी है ऊपर, और ये डबल होल्स हैं। अब हम दिखा रहे हैं आपको इसकी ट्रांसपेरेंट ड्रिंकर। 4 लीटर, 6 लीटर, 8 लीटर का स्टॉक अवेलेबल है हमारे पास, 2 कलर्स में।